So today we'll discuss moving charges. Moving charges. And magnetism. Basically our chapter is magnetism. Actually, moving charge and magnetism. Clear? This is our chapter name. Moving charge and magnetism. So moving charges and magnetism. So charge may be at rest और चार्ज में भी इन मोशन. थोड़ा सा पहले पता था, मैं रिकैप करवा देता हूँ, फिर आगे शुरू करेंगे. चार्ज में भी एट रेस्ट, चार्ज में भी इन मोशन. सो इफ चार्ज एट रेस्ट इट विल प्रोड्यूस ओनली इलेक्ट्रिक फील्ड. एंड इफ चार्ज इज इन मोशन, क्लियर? सो मोशन आर टू टाइप, यूनिफॉर्म uniform motion and non uniform motion. So if charge has uniform motion, that will produce electric as well as electric and magnetic field. This electric field will be time varying. Means if your time is changing, well, the electric field will change, but magnetic field will constant in time. Your time will change, but magnetic will not change. And if your motion of charge is non-uniform, it will produce electric field and magnetic field, But both of them will be time dependent. If your time will change, the value of electric and magnetic field will change. Clear? So this is the properties of charge. When charge is in motion and charge is at rest. So we studied this. Charge is in uniform motion. So this is our topic, moving charge. And here motion of charge is uniform. And when motion of charge is non-uniform, we will discuss this in electromagnetic wave chapter. Electromagnetic wave chapter. क्लियर? हम उसमें नॉन यूनिफॉर्म मोशन ऑफ चार्ज के बारे में देखते हैं. चलो लिख लिया बेटे, सो दिस इज आवर चैप्टर, मूविंग चार्ज एंड मैग्नेटिज्म. आवर चार्ज इज इन मोशन, बट मोशन इज यूनिफॉर्म. चार्ज इज मूविंग कॉन्स्टेंट वेलोसिटी. दिस इज आवर टॉपिक. क्लियर? तो अप टू सेवेंथ चैप्टर तक हम लोग यही पढ़ेंगे. चार्ज इज इन मोशन एंड मोशन इज यूनिफॉर्म. एट चैप्टर में हम पढ़ेंगे इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वेव चैप्टर में चार्ज जब नॉन यूनिफॉर्म मोशन करेगा या एक्सेलरेटेड मोशन करेगा तो उसकी प्रॉपर्टीज क्या होगी. सो हम लोग वहां पढ़ेंगे. यहां से यानी फोर्थ से लेकर के सिक्स सेवन तक हम लोग यही करेंगे. चार्ज इज इन यूनिफॉर्म मोशन. दिस इज क्लियर? तो पहला मूविंग चार्ज एंड मैग्नेटिज्म. क्लियर? सो यू नो मूविंग चार्ज विल प्रोड्यूस मैग्नेटिक फील्ड. So moving charge will produce magnetic field is the region in which magnetic effect is experienced. Clearly the region is a region in which we experience magnetic effect, and also magnetic field is a vector quantity, and it is divided by B. Clear? B. Clear? So B is the vector form, and if you are divided by just B, it is the magnetic. Clear? So we will discuss later what is magnetic field, what is the formula of magnetic field. बाद में discuss करेंगे. अभी जान लो कि मूविंग चार्ज विल प्रोड्यूस मैग्नेटिक फील्ड. एंड इफ योर मोशन इज यूनिफॉर्म, बी विल बी कॉन्स्टेंट इन टाइम. सो इफ देयर इज इलेक्ट्रिक फील्ड,
E, that's electric field E. And if there is discharge in the electric field, then a force electron discharge, and that will be equal to F, and F is equal to Q E now. And if Q is positive, then F and E will be in the same direction. In the same direction means if charge is positive and that charge is in the electric field, then force acting on that charge will be in the direction of electric field. So positive charge agar hai babu aur electric field idhar, to force idhar lagega. Clear? And if Q is negative, then force and electric field will be in opposite direction. Means अगर electric field इधर आ और इसमें negative charge है तो उससे force किधर लगेगा? इधर लगेगा. Is that okay? So if there is charge and that is the electric, that is in electric field, the force will act. Similarly, if there is a charge Q and there is that is in a magnetic field, clear, that is in a magnetic field, then a force will act. Clear? But that charge should be in motion. If there is a charge and that one has some velocity V, and if this is magnetic field, then a force will act on that charge part. Clear? If there is electric field and there is a charge in electric field, force will act on that charge in electric field. Similarly, if there is a magnetic field and there is a charge in the magnetic field and that charge is in motion, then a force will act on that charge, and that force is called the magnetic force. This is called the electric force, and that force is called the magnetic force. So, इसको लिखो, उसके बाद अपन पढ़ेंगे electric force, magnetic force, and the relation between electric and magnetic force. इलेक्ट्रिक फील्ड, तो electric force, magnetic force, and Lorentz force. Lorentz was a great scientist. We will study this topic today. Electric force, electric magnetic force, and Lorentz force. So if this is the electric field, and then the charge in the electric field, then force act on this charge, and that is F E is equal to Q E. F E is the electric force, this is the electric force. Electric force. And if there is a magnetic field B and there is a charge Q and that charge is moving in this direction of velocity V, the magnetic force acting on the charge in direction is equal to Q V cross. This is the magnetic force. Fm is the magnetic force. Magnetic force acting on charge Q, and this is the electric force. Acting on charge Q. Clear? So F is equal to Q E and F M is equal to Q V cross B. Clear? In vector form you can write like this. Clear? So far, this is the direction of velocity, magnetic field, and this is direction of velocity vector. Na? Clear? So far, इसको करो, ये हो जाएगा वो F M is equal to Q V B sine of theta, where theta is the angle between velocity vector and v vector. Na? Clear? V vector. इसका मतलब ये बाबू क्या? So अब अंदर भी direction also ना? F का magnitude ये, this is the magnitude ना? This is the magnitude of magnetic force. And direction will be what? Direction will be v cross v का जिधर direction होगा, v cross v का तो v किधर है? V इधर है बाबू. और v किधर है इधर? तो पहले direction find करने के लिए क्या करना पड़ेगा? पहले vector क्या है? V है. तो v की तरफ क्या करो? इसको करो. राइट हैंड का ये ऐसे बी की तरफ करो और बी के बाद कर किस की तरफ करना है बी की तरफ बी बी की तरफ करके और दूसरा है मतलब ये तुम्हारा वेलोसिटी वेक्टर ये है और बी क्या बाबू ये है तो पहले ये थीटा इनके बीच का एंगल तो होगा क्या बाबू कि बी की तरफ इस हाथ को करो और दूसरा वेक्टर क्या बी है तो बी की तरफ करने के बाद हम बी की तरफ जो कर करेंगे देन थम्स गिव्स द डायरेक्शन ऑफ एफ थम्स की डायरेक्शन ऑफ ए क्या होगा इनवर्ड ना inward and also f will be perpendicular to velocity vector and magnetic field
मैग्नेटिक फील्ड, यानी कि जो फोर्स अट्रैक्शन होगा वो हमेशा मतलब सिटी और मैग्नेटिक फील्ड के परपेंडिकुलर ही होगा। इधर ओके, इधर ओके, सो दिस इज द रिलेटेंस। सो लेट अस सी स्टैंड द केस एस। सो एफ एम इक्वल टू क्यू बी क्रॉस एल बी, क्यू बी बी साइन ऑफ थीटा। क्लियर, अट्रैक्शन क्या होगा, एम कैप होगा एंड एम कैप इज द यूनिट वेक्टर, यूनिट वेक्टर परपेंडिकुलर टू वी एंड बी ना, उसका डायरेक्शन फाइंड करने का क्या करना पड़ेगा, वही वाला रूल करना पड़ेगा। तो दिक्कत क्लियर, ये वाला रूल ठीक है। ऐसा अगर होगा तो ऐसा करने का, अगर बी इधर मान लो और वेलोसिटी किधर है, सॉरी इधर वेलोसिटी है बाबू, इधर क्या है मैग्नेटिक फील्ड, तब किधर होगा डायरेक्शन, बी की तरफ इसको करो, बी की तरफ इसको करो, आउट। ये आता है कि नहीं सबको, क्लियर, ये 11th पढ़ना है। तो अगर वो q की साइन थीटा केस करो, फिर v इक्वल टू 0 व्हेन द चार्ज इज इन द मैग्नेटिक फील्ड बट चार्ज इज एट रेस्ट, चार्ज इज एट रेस्ट, चार्ज इज इन द मैग्नेटिक फील्ड बट चार्ज इज एट रेस्ट, देन v इक्वल टू 0 देन f विल बी 0। मतलब ये क्या, अगर मैग्नेटिक फील्ड है उसमें कोई चार्ज है और चार्ज रेस्ट पे है, द फोर्स एक्टिंग ऑन दैट चार्ज विल बी 0। सेकंड केस, व्हेन व्हेन थीटा इज इक्वल टू 0 डिग्री, अगेन f इज इक्वल टू 0 बिकॉज़ साइन इज 0, मींस चार्ज इज मूविंग व्हेन व्हेन वेलोसिटी वेक्टर एंड v आर पैरेलल टू ईच अदर। इसका मतलब ये है कि मैग्नेटिक फील्ड है, ये मैग्नेटिक फील्ड है, अब इधर वेलोसिटी वेक्टर है, यानी जिधर मैग्नेटिक फील्ड है उधर ही क्या हो रहा है, चार्ज मोशन कर रहा है, जिधर मैग्नेटिक फील्ड है उधर ही चार्ज क्या कर रहा है, मोशन कर रहा है, तब फोर्स क्या होगा उस पे, 0। कोई दिक्कत। थर्ड केस, इफ थीटा इज इक्वल टू 180 डिग्री, मतलब क्या है कि बी एंड वी आर एंटी पैरेलल, मतलब ये क्या होगा, अगर मैग्नेटिक फील्ड इधर है तुम्हारा तो वेलोसिटी वेक्टर किधर है, इधर, क्या वेलोसिटी वेक्टर, तब भी फोर्स क्या होगा, जीरो। इसका मतलब ये कि चार्ज, अगर अगर चार्ज पार्टिकल जो है वो मैग्नेटिक फील्ड के एंटी पैरेलल मोशन कर रहा है, किधर, एंटी पैरेलल, तभी क्या होगा, फोर्स जीरो होगा, यानी फोर्स कब जीरो होगा, जब चार्ज के वेलोसिटी क्या होगा, जीरो होगा, या पैरेलल मोशन करेगा या एंटी पैरेलल मोशन करेगा। आर ये बात समझ, सो मैग्नेटिक फोर्स विल डिपेंड्स अपॉन वेलोसिटी ऑफ मूविंग चार्ज एंड ऑल्सो डायरेक्शन बिटवीन द मैग्नेटिक फील्ड एंड वेलोसिटी वेक्टर। सो दिस एफ एम विल डिपेंड्स अपॉन वी depends upon upon velocity and direction between v and v na, clear? So chalo kar jaldi likho jaldi, ab idhar charge hai, sabhi velocity ja raha hai, q charge hai babu, so this is the b direction and this is the velocity vector direction and angle is theta, the 90 force fm will be equal to q v cross v, so what, q v b sin of theta and n cap, and n cap is the vector, unit vector, unit vector perpendicular to velocity vector and v vector. Clear? Clear. So what? This will depend upon theta, velocity and v. And also magnitude of charge. Clear? Charge 0, force 0. Velocity 0, force 0. If theta is 0, again force 0. If theta is equal to 180 degree, force is 0. In dono case mein force 0 hoga, velocity 0 hoga, tab bhi force kya hoga? 0 hoga. Ye sab cases hai na? Yes sir. क्लियर, अगर v जीरो है और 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 वेलोसिटी है नॉन जीरो, तब भी फोर्स क्या होगा, जीरो होगा, कोई दिक्कत, तो ये सब कैसे ठीक है, क्लियर। एंड इलेक्ट्रिक फील्ड में भी था, क्या था, इलेक्ट्रिक फील्ड में था और चार्ज था इलेक्ट्रिक फील्ड में, तो चार्ज मोशन करे या रेस्ट रहे इलेक्ट्रिक फील्ड में है तो फोर्स लगेगा, वो होगा f इक्वल टू यू टी, दिस में भी एट रेस्ट और मे बी इन motion, if there is a charge and that charge is in the electric field, so that is in motion or at rest, that is in motion or at rest, there will be a force and that will be equal to
क्योंकि इलेक्ट्रिक फील्ड में चार्ज मोशन में रहे या रेस्ट पर, उस पर फोर्स लगना तय है, फैक्ट है। लेकिन अगर चार्ज मैग्नेटिक फील्ड में है और रेस्ट पर है तो उस पर फोर्स नहीं लगेगा, मोशन में तो फोर्स लगेगा। ऐसा ही नहीं है कि मौसम में तो हमेशा फोर्स लगेगा, नहीं, इट इज नॉट नेसेसरी कि चार्ज इज इन द मैग्नेटिक फील्ड दैट इज मोशन, देन देयर मस्ट बी सम फोर्स, नो, देयर बी आल्सो डिपेंडेंस ऑन डायरेक्शन, क्लियर। फोर्स डिपेंड्स अपॉन डायरेक्शन बिटवीन इलेक्ट्रिक फील्ड, मैग्नेटिक फील्ड वेक्टर एंड द वेलोसिटी वेक्टर, उन दोनों के बीच का डायरेक्शन पर भी डिपेंड करेगा। मोशन में होते हुए भी फोर्स क्या होगा, जीरो हो जाएगा, कब, जब एंगल क्या हो, जीरो या 180 डिग्री हो, कोई दिक्कत। सो इलेक्ट्रिक फील्ड में चार्ज है, मोशन में या रेस्ट में रहे फोर्स लगेगा, मैग्नेटिक फील्ड में चार्ज है तो रेस्ट पे है तो फोर्स नहीं लगेगा, मोशन में तब फोर्स लगेगा, लेकिन मोशन में होते हुए फोर्स विल बी नॉन जीरो इफ डायरेक्शन बिटवीन वेलोसिटी वेक्टर एंड बी इज जीरो और 180 डिग्री, कोई दिक्कत आ रही है समझ, सो लिखो। एंड मैग्नेटिक फील्ड इज इनवर्ड, जैसे मान लो ये दो तरह का होता है, इनवर्ड एंड आउटवर्ड, देयर आर टू डायरेक्शन, इनवर्ड एंड आउटवर्ड, दिस इज आवर रोटेशन फॉर इनवर्ड डायरेक्शन एंड दिस इज रोटेशन फॉर आउटवर्ड डायरेक्शन। इनवर्ड का मतलब क्या होता है कि अंदर जा रहा, मैग्नेटिक फील्ड का डायरेक्शन इधर है ऐसे, तो ये इनवर्ड हो गया। अब मैग्नेटिक फील्ड अगर बाहर की तरफ इधर डायरेक्शन में तो क्या होगा, आउटवर्ड होगा, तो ऐसे नोट करते हैं, इसका मतलब इनवर्ड, इसका मतलब आउटवर्ड, यहां तो बना नहीं सकते ना, मान लो इधर जा रहा था इधर वेक्टर बना दोगे, इधर जा रहा था वेक्टर बना दोगे, इधर जा रहा था वेक्टर बना दोगे, लेकिन इधर जा रहा अंदर तो कैसे बनाओगे, तो ये सिंपल है, इसका मतलब अंदर, इसका मतलब बाहर, यानी इलेक्ट्रिक फील्ड अंदर जा रहा है, इसका किसका बाहर जा रहा है, सो देयर इज अ रीजन इन व्हिच इलेक्ट्रिक फील्ड इज इनवर्ड, मान लो इलेक्ट्रिक क्या बाबू इनवर्ड, ऐसा इलेक्ट्रिक फील्ड मैग्नेटिक फील्ड सॉरी मैग्नेटिक फील्ड क्या अंदर में, यानी कि मैग्नेटिक फील्ड लाइन क्या है तुम्हारे, वो अंदर की तरफ जा रहा है, अंदर की तरफ जा रहा है, यानी ये मैग्नेटिक फील्ड से, कोई दिक्कत। और देयर इज इलेक्ट्रिक फील्ड इन दैट रीजन टू, इलेक्ट्रिक फील्ड भी है उस रीजन में, कोई दिक्कत, इलेक्ट्रिक फील्ड भी है रीजन में बाबू, सो देयर इज अ रीजन एंड दैट रीजन हैव इलेक्ट्रिक फील्ड एज वेल एज मैग्नेटिक, बोथ फील्ड आर एग्जिस्टिंग इन दैट रीजन, बोथ फील्ड्स आर एग्जिस्टिंग इन दैट रीजन, सो दिस इज द इलेक्ट्रिक फील्ड एक्सप्लेन एंड दिस इज द मैग्नेटिक फील्ड एक्सप्लेन, सो ई इज द इलेक्ट्रिक फील्ड स्ट्रेंथ एंड बी इज द मैग्नेटिक फील्ड स्ट्रेंथ, इज दैट ओके। एंड नाउ देयर इज अ चार्ज क्यू एंड दिस चार्ज इज इन मोशन, लेट अस लिव इन दिस चार्ज विद वेलोसिटी वी, सो देयर आर टू फोर्स एक्टिंग ऑन दैट चार्ज, द फर्स्ट वन विल बी द फोर्स ड्यू टू इलेक्ट्रिक फील्ड and second one will be the force due to magnetic field, means there are two forces acting on the charge, one is electric force due to ina and other is magnetic force na due to v, so electric force F e is equal to q ina in vector form and magnetic force Fm is equal to q B cross B in vector form, so there are two forces acting on this charge particle, one is FE and the other is FM, so total force F will be equal to FE plus FM and their vector sum, and that is equal to QE plus QB cross B, and this force is called the Lorentz force. Total force acting on the charge particle when charge is in a region having electric field as well as magnetic field, then that force is called the Lorentz force. Electric field, if there is no any, if B is zero, only E is non-zero, तब भी force क्या होगा? Lorentz होगा. And if B is non-zero, but E is zero, तब भी क्या होगा? Force Lorentz होगा. B is non-zero and E is also non-zero, तब भी force क्या होगा? Lorentz होगा. So this is the general. Where both force are existing, electric and magnetic. कहीं हो सकता है कि ये non zero है, ये zero है. कहीं हो सकता है कि ये zero है, ये non zero. कहीं हो सकता है कि दोनों क्या हो? Non zero. Clear? So this is the general form of Lorentz force. And Lorentz force is the sum of magnetic force and electric force. Is that okay? So we study the application of Lorentz force in the next class. Clear? And we study some properties also. Clear? So bye.